الصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله مولانا العظيم. دعا رسول الله صلى الله عليه وسلم في شهر رجب: اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. صدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. میرے محترم دوستوں اور بزرگوں، اللہ کا بہت بڑا کرم، اللہ کا احسان، اس کی مہربانیاں، پھر ایک مرتبہ یہ والساد میں آنے کا سلسلہ شروع ہوا. کچھ ہفتے بلکہ کچھ روز پہلے یہاں آنا ہوا تھا، پھر اللہ نے دوبارہ یہاں والساد میں پہنچایا. آمین کہو. اللہ ہم سب کے بیٹھنے کو قبول فرمائے، اللہ ہمارے سننے کو قبول فرمائے. اصل ہمارا جمع ہونے کا مقصد، ہماری ایک بہن شبنم مرحومہ اللہ کو پیاری ہو گئی. دعا کریں اللہ کروٹ کروٹ ان کی مغفرت فرمائے، اللہ اپنے نور خاص سے ان کی قبر کو منور فرمائے، اللہ اپنے عطور سے ان کی قبر کو معطر فرمائے. تو اصل تو ہمارا جمع ہونا شبنم مرحومہ بہن کے واسطے ہے، اور ویسے ہم سب کو دنیا چھوڑ کے جانا ہے. اللہ ہم سب کو قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. خیر، میں اپنی بات شروع کروں. مجھے سب سے پہلے تو آپ کے سامنے یہ بات کرنا ہے کہ یہ مہینہ بہت مبارک ہے. کون سا مہینہ؟ ساتھ میں بولو نا، کون سا مہینہ؟ رجب مہینہ. بہت مبارک مہینہ ہے، بہت مبارک مہینہ ہے میرے پیارو. اللہ نے سال میں 12 مہینے دیے. بولو، سال میں اللہ نے کتنے مہینے دیے؟ 12. ان میں سب سے ٹاپ، سب سے نمبر ون والا اگر کوئی مہینہ تو رمضان کا مہینہ. بولو، کون سا مہینہ؟ کیوں رمضان کا مہینہ؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اتنا اونچا بنایا رمضان کے مہینے کو. پہلے 10 دن آئے، اللہ فرماتے میری رحمتیں لے کر جا. بولو سبحان اللہ. دوسرے 10 دن آئے، اللہ کہتے ہیں مغفرتوں کے پروانے لے کے جا. بولو سبحان اللہ. اور آخری 10 دن ہمارے نبی فرماتے اللہ میرے ہر امتی کو جہنم سے آزاد کر دیتا. یہ ڈائریکٹ حدیث پاک میں موجود ہے. ہمارے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أوله رحمة، وأوسطه مغفرة، وآخره عتق من النار. پورا مجمع بولے. ہمارے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، رمضان کے پہلے 10 دن رحمت والے، بولو سبحان اللہ. رمضان کے دوسرے 10 دن مغفرت والے، بولو سبحان اللہ. اور رمضان کے آخری عشرے میں اللہ ہم سب کو جہنم سے آزاد کرے، بولو سبحان اللہ. تو 12 مہینے میں نمبر ون، بولو کون سا مہینہ؟ رمضان. نمبر ٹو، نمبر دو کون سا مہینہ؟ تو شعبان کا مہینہ جو آئے گا. بولو انشاءاللہ. جس میں شب برات ہے، شعبان مہینہ. کیوں شعبان مہینہ؟ کیونکہ شعبان مہینے کے بارے میں ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ میرا مہینہ ہے. یعنی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے شعبان میرا مہینہ ہے اور رمضان اللہ کا مہینہ ہے. تو ایک مہینہ محمد کا اور ایک مہینہ اللہ کا. یہ بھی حدیث پاک میں ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قال رسول اللہ، بولو، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم: شعبان شہری ورمضان شہر اللہ. ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا شعبان میرا مہینہ. پورا مجمع بولے، شعبان محمد کا مہینہ اور رمضان. نمبر ون کون سا مہینہ؟ رمضان. نمبر دو شعبان. اب کتنے بچے ہیں؟ آپ لوگ تو حساب میں بہت دھیرے دھیرے بولتے ہو بھائی. 12 میں سے دو گئے اور دو بالکل سیپریٹ، بہت اونچے گریڈ، رمضان اور شعبان. اب بچے کتنے؟ 10. اب 10 میں سے اللہ فرماتے 4 مہینے بہت محترم ہیں. بولو 4 مہینے بہت. اللہ نے 10ویں پارے میں، کون سے پارے میں؟ 10ویں پارے میں، جو حافظوں کے سب میرے ساتھ میں پڑھیں گے. اللہ نے فرمایا، ان عدت الشہور عند اللہ 12
في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے سال کے 12 مہینے بنائے, اس میں 4 مہینے بہت محترم. کتنے مہینے؟ 4. دو تو شعبان رمضان ہو گئے, اب 4 مہینے اللہ کے دے بہت محترم. ظاہری بات ہے صحابہ کرام نے پوچھا ہوگا اللہ کے رسول یہ 4 مہینے کون سے جو عزت والے, احترام والے, رحمت والے. تو ہمارے آقا, بخاری شریف کی روایت ہے, ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ثلاث متوالیات, 3 مہینے تو لگاتار ہے, ذوالقعدہ, ذوالحجہ اور محرم. بولو ذوالقعدہ, ذوالحجہ اور محرم, 3 مہینے تو بہت محترم ہے. جو 7 میں سلاط کو متوالیات, یعنی 1 ساتھ میں ذوالقعدہ, اس کے بعد ذوالحجہ, اس کے بعد محرم, اور 1 مہینہ بہت محترم ہے جو ہم کو مل گیا, رجب والا مہینہ. کون سا مہینہ؟ رجب. یہ مہینہ بہت محترم ہے. بلکہ ایک سوال میں آپ سے پوچھوں, یہ کون سا مہینہ ہے؟ رجب کا ترجمہ کیا؟ نہیں معلوم نا. کون سا ایپیسوڈ چلتا ہے تمہارا نمبر موبائل؟ پب جی گیم سب فن. لیکن اچھا یہ رجب مہینہ ایسا نہیں کہ پہلی بار آیا, میرے سامنے آیا, میرے ابا کے سامنے آیا ہوگا, میرے دادا کے سامنے آیا ہوگا, میرے پردادا کے سامنے آیا ہوگا, اس کے اوپر آیا ہوگا. یعنی رجب مہینہ 8 سال آتا ہم کو نہیں معلوم, اور موبائل ابھی ابھی تو پب جی معلوم, سنیپ چیٹنگ تو معلوم, ہاں کرکٹ کے بارے میں تو معلوم, IPL تو ہمارے معلوم, اور معلوم ہے کیسے کیسے وہ سیریل چلتے, اس کے ایپیسوڈ ایک ایک معلوم ہے آپ کو بھائی. تو ہم نے کبھی پوچھا ہی نہیں کسی عالم کو کہ مولانا رجب مہینہ آیا, رجب مہینے کا ترجمہ کیا. آج آپ کو بتاؤں عربی گرامر میں رجب یرجب ترجیب, یہ معنی آتے احترام والا مہینہ. بولو عزت والا مہینہ, رجب المرجب, یعنی احترام والا مہینہ اور اس کا احترام کیا جائے, عزت والا مہینہ اور اس کی عزت کی جائے, یوں کہو رحمت والا مہینہ, برکت والا مہینہ, مغفرت والا مہینہ. بلکہ مسئلہ آ گیا, پھر مسئلہ آپ کو بتاؤں, پورے سال میں 5 راتیں ایسی آتی ہے جس میں بندہ جو دعا مانگتا ہے اللہ دعا قبول کر لیتا ہے. کتنی راتیں پورے سال میں کتنی؟ 5. اور وہ فکس ہے, فکس یعنی یہ ہے تو ہے, ڈھونڈنے کی ضرورت ہے بھائی. جیسا شب قدر جو ہے نا رمضان کے, وہ ڈھونڈنا پڑتا. کوئی کہتا ہے 21 رات, کوئی کہتا 23 رات, کوئی کہتا 25 رات, کوئی کہتا 27 رات, کوئی کہتا 29 رات, کوئی کہتا سال بھر میں شب قدر. لیکن 5 راتیں ایسی ہیں جو ڈھونڈنا نہیں ہے, پھر سے کہ بندہ جو مانگے گا اللہ اس کی دعا قبول کریں گے, جس میں سب سے پہلی رات جو شعبان میں آئے گی شب برات. بولو کون سی رات؟ شب, یعنی 15ویں شعبان, شب برات. نمبر 2 عید الفطر والی رات, یعنی جو رات گزری اور دوسرے دن عید آ گئی وہ رات ہے. تیسری عید الاضحیٰ والی رات, یعنی رات گزری اور دوسرے دن قربانی کرنا ہے. کتنی راتیں ہو گئی؟ 3. اور چوتھی رات چلی گئی, چلی گئی. دعا کرو کہ اللہ نصیب کرے وہ رجب کی پہلی رات. بولو رجب کی پہلی رات. تو کھڑا کے مار کے سوئے بھائی رجب کی پہ. تو یہ 4 راتیں ہو گئی, میں نے 5 راتیں بولی ہے, 4 راتیں. اب یہ بولو یہ سب راتیں ملے گی انشاءاللہ, کیونکہ شعبان والی رات دعا کرو اللہ عمر میں برکت دے, ملے گی. عید الفطر والی رات, عید الاضحیٰ والی رات, اور یہ اگر 1 سال اور زندہ رہے تو پہلی رجب والی رات. لیکن ایک رات ایسی ہے تو ہمارے آقا ساتھ میں فرمایا جو سب کو بہت جلدی جلدی ملتی ہے, اور وہ ہے جمعہ کی رات. کون سی رات؟ جمعہ کی رات. مطلب کوئی محروم نہیں ہو سکتا, ورنہ کوئی کہے گا شعبان کب آئے گا, 15ویں شعبان کب آئے گی, عید الفطر کب آئے گی, عید الاضحیٰ کب آئے گی, رجب کی پہلی رات کب آئے گی. تو ہمارے آقا ساسر نے فرمایا 5ویں رات جمعہ کی رات ہے, جو ہر ہفتے میں رات آتی ہے. ایک رات قدر کر لے اللہ تعالیٰ اسی میں گناہ کو معاف کر دیں گے. بولو سبحان اللہ. تو کتنی راتیں ہو گئی؟ بولو 5 رات. اور یہ رجب مہینہ جو ہے نا, علامہ قرطبی رحمت اللہ علیہ, مولانا اشرف آپ کو تو معلوم ہے بہت بڑے تفسیر کے امام ہیں علامہ قرطبی رحمت اللہ علیہ, وہ فرماتے ہیں فی ھذا الشہر رجب یضاعف الاعمال بالحسنات والسیئات. علامہ قرطبی جیسا تفسیر کے بڑے امام کہتے ہیں رجب مہینہ آ گیا, اب اعمال بڑھاتے جائیں گے, دگنے ہوتے جائیں گے, چگنے ہوتے جائیں گے. لیکن کیا فرماتے ہیں؟ ایک عمل کرو گے اللہ کئی گنا ثواب لکھے گا, لیکن
एक गुना करोगे तो कई गुना गुना भी लिखा जाएगा। अल्लाह हिफाजत फरमाए। जैसे हम सब ने ईशा की नमाज पढ़ी, बोलो पढ़ी, अरे हाँ बोलो ना पढ़ी, जमात के साथ पढ़ी, कितनी पढ़ी, एक ईशा की जमात पढ़ी। लेकिन रजब महीना आए, अल्लाह फरिश्तों को कहेगा इसकी 10 ईशा लिख ले, उसकी 20 लिख ले, वो दूर से आया उसकी 40 लिख ले, तो फरिश्ता कहेगा अल्लाह पढ़ी तो है, आप 40-40 ईशा लिखवाते हो। अल्लाह कहेगा रजब महीना है, इसमें मैं आमाल को पढ़ाते जाता हूँ, लेकिन गुनाह करो तो गुनाह भी बढ़ते जाते हैं, अल्लाह हिफाजत फरमावे। तो ये महीना बहुत प्यारा महीना है। कौन सा महीना? रजब महीना। इसमें एक दुआ मांगना चाहिए जो हमारे आका मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी मांगते थे और सहाबा किराम भी मांगते थे, मैं चाहता हूँ हम सब मांगेंगे। कौन सी दुआ? अल्लाहुम्मा बारिक लना फी रजब व शाबान व बल्लिगना रमजान। मैं आपको अरबी में पढ़ाऊंगा ताकि ये सुन्नत अदा हो जाए। बोलो अल्लाहुम्मा, पूरा मजमा, पूरा मजमा, अल्लाहुम्मा बारिक लना फी रजब व शाबान व बल्लिगना रमजान। ये अरबी में पढ़कर हमने सुन्नत मुताहरा को जिंदा किया। बाकी अब तर्जुमे में आप कह दो, जब रजब महीने में आप दुआ के लिए हाथ उठाओ तो ये दुआ जरूर मांगो, ए अल्लाह रजब महीने में बरकतें नादिल फरमा, बोलो आमीन। अल्लाह आने वाले शाबान महीने में बरकतें नादिल फरमा, बोलो आमीन। और अल्लाह हम सबको इत्मीनान से, आफियत से, तंदुरुस्ती के साथ अल्लाह हम सबको रमजान तक पहुँचा दे और रमजान की सारी बख्शिशें अल्लाह हमको नसीब फरमाए, बोलो आमीन। रजब महीना बहुत प्यारा महीना है। बोलो रजब महीना, और जो अल्लाह ने हमको दिया है कदर करेंगे ना इंशाअल्लाह। अब सवाल होता है ये महीने को अल्लाह ने इतना मोहतरम क्यों बनाया, क्या है इस महीने में, क्या अल्लाह ने इतना प्यार दिया ये रजब महीने को, क्या कुरान करीम ने इसको मोहतरम कहा, क्या है इस महीने में? तो हम खुशी के साथ कहते हैं ये महीना हमारे नबी के मेराज का महीना है। बोलो सुभान अल्लाह। और कलीमे के बाद अगर कोई पहली इबादत है, बोलो कौन सी? कलीमे के बाद कौन सी इबादत है? नमाज। नमाज कब फर्ज हुई? इसी महीने में, इसी रजब में, मेराज में नमाज फर्ज हुई है। तो बहुत मोहतरम महीना है, अल्लाह महीने की कदर करने की तौफीक अता फरमाए। अब मैं यहाँ आया, वलसाड आया, मैंने ये मरहूम माँ शबनम, अल्लाह करवट करवट उनकी मगफिरत फरमाए, किसी ने मेरे को वलसाड में कहा कि मौलाना मौत के ऊपर बात करना है, मरहूमा के इसाले सवाब में मजलिस रखी गई, तो किसी ने मेरे ऊपर पैगाम खिलवाया कि वालिदैन के साथ अच्छा सुलूक करे उस पर बात करना है। और फिर जब मैं और करीब आया तो कहा मौलाना रजब महीना, रजब महीने पे बात करने का, तो वलसाड वाले एक तो छिलाते थोड़ा थोड़ा, बयान करवाते लंबा लंबा, ऐसा काय को करने का भाई, तो किस पर बोलूँ मैं, वालिदैन पर बात करना है, रजब महीने पर बात करना है, या मौत के हालात के ऊपर बात करना है? और वैसे मेरा अपना दिल तो वही कहता जो हमारे मौलाना यूसुफ साहब ने बात की कि मुस्तफ़ा का दामन नहीं छोड़ेंगे इंशाअल्लाह। तो शुरू करो, बात शुरू करो, आप टाइम मेरे को बता दो। 9:23, 9:23 है, बराबर घड़ी बराबर चल रही है, कितनी देर मेरे को बोला आप? 10 मिनट बोलो तो 10 मिनट, क्योंकि मेरे को मालूम था कोई मेरे को नहीं खिलाया, हो गया खाना पीना सब हो गया। लोग क्या समझते मालूम, बयान करने वाला मुनाशर समझते वो ठाट बाट वाला है, कहाँ गाड़ी में आता, गाड़ी जब फाट करके उतरता है और कुर्सी पे बैठता है, बोलता है कि गाड़ी में बैठा फिर गया, अरे उसको पूछो बयान से पहले और बयान के बाद क्या हालत होती है उसकी। हाँ रात को 2-2 बजे घर जाते हैं, हमारी बीवी दरवाज़ा खोलती है, अशरफ भाई सुनना, हमारी बीवी दरवाज़ा खोलती है ना, दरवाज़ा खुलने के साथ अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम, हाँ कुछ खाओगे, कुछ पियोगे? इतना गुस्से में बोले कौन बोलेगा कि खाएंगे ना पिएंगे, हाँ तो अपन बोले भी नहीं कुछ देगा, हाँ सो जा देना, हाँ सो जा। मेरे पे काय को हंसते, तुम्हारे घर का भी वही हाल, कौवा हर जगह काला ही होता है। वो मेरे को एक ने कहा कि मौलाना चार शादी करने का, मौलाना अशरफ करना नहीं, मैंने कहा काय को करने का, कहा दो लड़े तो दो मोहब्बत करे, भाई दो लड़ने पे आ जावे, पहली वाली भी लड़ने पे आवे, दूसरी वाली लड़ने पे आवे, तो तीसरी चौथी वाली मोहब्बत में आवे तो अपना तो काम हो ही जाएगा। मैंने कहा वो जमाना गया, आप तो चार से करे ना, दो पकड़े ना दो मारे। खैर आप लोग अच्छे हंसते हुए बहुत अच्छे लगते,
जो अल्लाह हमेशा हंसाता हुआ रखे आप लोगों को। तो मैं सोचता हूँ कि मेराज का पहले एक वाक्य सुना दूँ, वो वाक्य अगर समझ में आ गया तो पूरी मेराज समझ में आएगी। बोलो सुभान अल्लाह। क्योंकि आपको मालूम है मेराज जो है ना, मेराज इसमें हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो सफर किए, एक ही रात में दो सफर, एक जमीन वाला बोलो अरे आसमान, और कुरान ने दोनों को अलग किया है लेकिन हमको नहीं मालूम। एक ही रात लेकिन एक जमीन वाला सफर है और बोलो एक आसमान वाला सफर है। जमीन वाले सफर को कहते हैं इसरा, बोलो क्या कहते हैं, इसरा, जो शुरू हुआ है काबा से और कंप्लीट हो गया बैतुल मुकद्दस में। बोलो कंप्लीट हो गया बैतुल मुकद्दस, इसको क्या कहते हैं इसरा। पढ़ो मेरे साथ में, खल्ला ने फरमाया सुभानल्लज़ी أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते पाक है मेरी जात, मैं मेरे मुस्तफा को ले गया रातों रात, ये जमीन का सफर शुरू हो गया मस्जिद हराम यानी काबा से और कंप्लीट हो गया बैतुल मुकद्दस। दुआ करो अल्लाह दुश्मनों के हाथ से आजाद करा दे बैतुल मुकद्दस जिसका नाम है मस्जिद अक्सा, ये जमीन का सफर। और एक सफर हमारे नबी ने कौन सा किया, वही रात में जमीन का सफर कंप्लीट, फौरन आसमान का सफर शुरू। इस आसमान के सफर को कहते हैं मेराज। हम लोग कहते हैं मेराज वाली रात, मेराज वाली रात ना, वो पहले इसरा वाली रात, पहले जमीन का सफर और फिर वही रात में आसमान वाला सफर। आसमान के सफर को क्या कहते हैं बोलो, मेराज। और ये सफर कहां से शुरू हुआ, वो पहले आसमान से, दूसरा तीसरा चौथा पांचवा छठा सातवा, सातों आसमानों का हमारे आका सातम पार कर गए। उसके बाद में अच्छा ये आसमानों को कैसे पार किए मालूम है, जब हमारे नबी आसमानों को पार करना था ना तो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ में कौन थे, हजरत जिब्राइल थे। मैं आ रहा हूँ उस बात पर, हजरत जिब्राइल थे। तो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत जिब्राइल को कहा आसमान पे जाने का कभी दर नहीं, क्या होगा आसमान पर, तो हजरत जिब्राइल ने फरमाया मेरे महबूब चलो, हर आसमान पर एक नबी आपका इंतजार कर रहा है, हर आसमान पर एक नबी आपका इंतजार कर। आप लोग उंगलियों पर गिनते जाना, हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहले आसमान पर पहुंचे, हजरत आदम बोलो अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मुलाकात हो गई, हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दूसरे आसमान पर पहुंचे, हजरत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मुलाकात हो गई, हमारे नबी तीसरे आसमान पर पहुंचे, हजरत इदरीस अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मुलाकात हो गई, हमारे नबी चौथे आसमान पर पहुंचे, बहुत खूबसूरत नबी हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम से मुलाकात हो गई, हमारे नबी पांचवें आसमान पर पहुंचे, हजरत हारून अलैहिस्सलाम से मुलाकात हो गई, हमारे नबी जब छठे आसमान पर पहुंचे सैयदना हजरत मूसा कलीमुल्ला से मुलाकात हो गई, और हमारे नबी जब आखिरी आखिरी सातवें आसमान पर पहुंचे सैयदना खलीलुल्लाह हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम से मुलाकात हो गई। बोलो सुभान अल्लाह। हमारे नबी ने सातों आसमानों को पार किया, जब सातों आसमानों को पार किया अल्लाह हो गया, अल्लाह ने फरमाया नहीं हुआ और ऊपर अल्लाह आपका आठों जन्नतों को पार कर लो। बोलो सुभान अल्लाह। किसको पार कर लो, हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नत को पार किया। बोलो सुभान अल्लाह। जन्नतुन नईम को पार किया। बोलो सुभान अल्लाह। जन्नत आदन को पार किया। बोलो सुभान अल्लाह। जन्नत खुल्द को पार किया। बोलो सुभान अल्लाह। जन्नत सलाम को पार किया। बोलो सुभान अल्लाह। जन्नत मुकामा को पार किया। बोलो सुभान अल्लाह। और पार करते करते हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नतुल फिरदौस को भी पार कर लिया। सातवां आसमान पार, आठों बोलो जन्नत पार, फिर कहा अल्लाह अब कहां, अल्लाह ने फरमाया अब सिदरतुल मुंतहा को पार करना है। बोलो सुभान अल्लाह। हमारे नबी ने जब उसको पार किया ना सिदरतुल मुंतहा को, वहां बोर्ड लगा था अल मुंतहा यानी आसमान कंप्लीट। बोलो आसमान, कुरान में भी जिक्र किया, मेरे साथ में पढ़ो ना, इंद सिदरतिल मुंतहा इंद जन्नतुल मावा इज यमश सिदरत मा यरशा मा सागल बसर व मा तगा लकद रआ मिन आयाति रब्बिल कुबरा
अलैहि वसल्लम ने भूल आसमानों को पार किया, जन्नतों को पार किया, जन्नत मावा को पार किया, सिदरा को, और वहां बोर्ड लगा है। बोलो क्या बोर्ड लगा है? अल मुंतहा, यानी एंड, खत्म, खत्म। अब आगे कोई रास्ता? अल्लाह की आवाज आई और ऊपर आओ। यहां तो सब खत्म हो गया। साथ में कौन थे? हजरत जिब्रील। हमारे नबी ने फरमाया और ऊपर बुला रहे। हजरत जिब्रील ने फरमाया आपको बुला रहे, मुझे नहीं बुला रहे, क्योंकि हमारे लिए तो बोर्ड आ गया, आपके लिए बोर्ड नहीं है। तो हमारे नबी ने फरमाया कहाँ जाना? जिब्रील ने फरमाया अल्लाह का हुक्म है, तुम्हें अल्लाह के अर्श पर जाना है और आमने सामने अल्लाह से मुलाकात करना है। बोलो सुभान अल्लाह। यानी अर्श पे जाना। अर्श किसको कहते हैं मालूम? अर्श, अब अपने को नहीं मालूम, अर्श किया। आसान अल्फाज में समझो अल्लाह की ऑफिस। बोलो अल्लाह की। आपने यहाँ वलसाड में बड़े बड़े बिल्डरों के ऑफिस देखा होगा, कभी बम्बई में देखा होगा, कभी आपने बड़ी बड़ी बिल्डिंग देखा होगा। अरे दुबई चले जाओ, बिल्डिंग और बुर्ज, आंखें चकाचौंध हो जाती है। जब ये सब इंसानों का बनाने का तरीका इतना अच्छा है तो हमारे अल्लाह का आर्श कैसा होगा? सोचो कैसा हर्ष होगा अल्लाह का। तो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिब्रील को कहा वो ऊपर बुला रहे, कहा आपको बुला रहे, मुझे नहीं बुला रहे, वो अर्श पर बुला रहे। और हजरत जिब्रील ने कहा मेरे अल्लाह की कसम अब यहां से लेके अर्श तक ये वो जगह है जहां मोहम्मद से पहले कोई गया नहीं और मोहम्मद के बाद कोई जाएगा भी नहीं। बोलो सल्लल्लाहु। हमारे नबी ने कहा जिब्रील ऐसा नहीं चले, चलना पड़ेगा। यहां तक मेरा साथ दिया, अब कह रहे हो कि मैं आगे नहीं आऊंगा। मेरे प्यारो, हम किसी जमाने में फारसी पढ़ते थे, मदरसे में पढ़ाई जाती थी, अभी भी पढ़ाई जाती है। तो एक किताब थी बोस्ता, शेख सादी रहमतुल्लाह की, आपने भी पढ़ी होगी, मान अशरफ ने भी, बल्कि यहाँ के सब उलमा ने पढ़ी होगी। उसमें शेख सादी ने ये पूरा मंजर खींचा है फारसी जुबान में। कौन सी जबान में आती? फारसी आती आपको? दोस्ती तोड़ना अच्छी बात? उसको शेख सादी ने फरमाया कि हमारे नबी ने हजरत जिब्रील को फरमाया जो दर दोस्ती मुखलिसम याबती, ये फारसी है, जो दर दोस्ती मुखलिसम याबती इना गमज सोहबत चिरा तापती। यानी हमारे नबी फरमाते जिब्रील अभी तक तुमने मेरा साथ दिया, अचानक मेरा साथ क्यों छोड़ देते हो? ये दोस्ती का निभाना क्यों बंद कर देते हो? बोलो ये मक्का में आपसे पहले यहाँ कोई आया, आपके बाद यहाँ कोई जाएगा? और जिब्रील ने कहा मेरे को माफ करो, अगर मैंने एक पर भी आगे किया खुदा की तजल्ली मुझे चला कर राख कर देगी। ये जहां जहां फरिश्तों का मकाम खत्म होता है वहां हमारे पैगंबर मोहम्मद का मकाम शुरू होता है। ज्यादा जिब्रील ने क्या जवाब दिया फारसी में? कर यकसर मुए बर कर परम, कर यकसर मुए बर कर परम, फरोग तजल्ली बुसो सद परम। यानी हजरत जिब्रील ने फरमाया मेरे महबूब आप जाइए, आगे जाइए, ये अर्श का मामला है, ये अल्लाह से मुलाकात का मामला है। जहां हम नूरी लोगों का मामला खत्म होता है वहां मोहम्मद का मामला है। बोलो कहां पर? आमने सामने। बोलो कौन? अल्लाह। कुरान करीम ने कितने प्यार से कहा इतने करीब, इतने करीब, इतने करीब, जैसा हम यूं करें ये काउंट्स बनाते हैं, इतने करीब। मेरे साथ में पढ़ो ना, अल्लाह ने फरमाया वह हुआ बिनू फुकिलाला तुम मदना फतदल्ला फकान खाब कौसैनी अवदना फहौहा मदीना मोहम्मद।
احمد مصطفیٰ احمد مجتبی سرکار دو عالم سرور کونین رحمت للعالمین خاتم النبیین شفیع المذنبین مزمل و مدثر طه او یاسین ہمارے آقا بولو کہاں پر پہنچے ہیں؟ I want.
तो अल्लाह भी नाराज हो जाएगा। भाई मुस्तफा है, नबियों के नबी है, अगर ये इनकी नींद खराब हुई तो अल्लाह भी नाराज हो जाएगा। तो हज़रत जिब्रील ने फरिश्तों को कहा, नहीं अभी नहीं उठाने का, आराम करने दो, नींद पूरी करने दो, चलो सब पीछे। हज़रत जिब्रील तो फरिश्तों के सरदार है, सबको कहा सब पीछे, हज़रत जिब्रील खुद भी पीछे रहे तो कहीं जाओ ले जाने में दिक्कत होगी। अल्लाह ने फरमाया अभी जाओ, अभी जाओ तो ले जाने। आमने सामने मुलाकात।
मदीना, बोलो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सवाल पूछा, ए इब्राहिम आपने मेरे तलवे को, आवाज नहीं आ रही, आपने मेरे तलवे को चूमा तो तुम्हें कैसा लगा? हजरत इब्राहिम अलैहिस सलाम ने फरमाया, मेरे अल्लाह का हुक्म था, मैंने आपके तलवे को चूमा, आपके तलवे मुबारक को चूमा। आप पूछते हो मुझे कैसे लगा, आप पूछते हो मुझे कैसे लगा, देखो आप विजदान की कैफियत लाओ। हजरत इब्राहिम अलैहिस सलाम ने फरमाया, आप पूछते हो कि मुझे कैसे लगा, हजरत इब्राहिम ने फरमाया, मैंने जन्नत को देखा, बोलो सुभान अल्लाह, मैंने जन्नत के बाला खानों को देखा, सुभान अल्लाह, मैंने जन्नत की हवाओं को देखा, बोलो सुभान अल्लाह, मैंने जन्नत के बागों को देखा, सुभान अल्लाह, मैंने जन्नत के गुलजारों को देखा, सुभान अल्लाह, मैंने जन्नत के दरख्तों को देखा, सुभान अल्लाह, मैंने जन्नत के पत्तों को देखा, सुभान अल्लाह, मैंने जन्नत के फ्रूट और फल को देखा, सुभान अल्लाह, मैंने जन्नत के फूलों को देखा, बोलो सुभान अल्लाह, मैंने जन्नत की नहरों को देखा, सुभान अल्लाह। हजरत इब्राहिम फरमाते हैं, मेरे अल्लाह की कसम है, मैंने जन्नत में बहुत कुछ देखा, लेकिन जो खुशबू आज तक मुझे जन्नत में न मिली, आपके तलवे मुबारक में नसीब हो गई। यानी जो खुशबू मुझे जन्नत में, आवाज नहीं आई, जन्नत में वो कहां मिली? आपके तलवे मुबारक में खुशबू मिली। मेरे प्यारो, अल्लाह की कसम खा सकता हूं, हमारे नबी के तलवे मुबारक में खुशबू मिली जन्नत से ज्यादा। जन्नत जैसी खुशबू नहीं, जन्नत से ज्यादा। मुबारक में जन्नत से ज्यादा खुशबू, पूरा मन सा कसम खाकर बोलो नबी के चेहरे का क्या आदम होगा। अरे बोलो ना, हमारे नबी के चेहरे अनवर का क्या आदम होगा? जब तलबे में खुशबू जन्नत से ज्यादा है तो हमारे नबी का चेहरे, बोलो ना अल्लाह की कसम, हमारे नबी के चेहरे से बढ़कर कोई चेहरा होगा? आपको मालूम है हजरत हसन, कौन हजरत? एक मतलब उन्होंने हमारे नबी के चेहरे को रात के अंधेरे में देखा, हमारे नबी के चेहरे अनवर को, बोलो कहां देखा? रात के अंधेरे में देखा। हमारे नबी को चले, बोलो हमारे नबी सबने हजरत हसन को कहा, खूबसूरत है तो शायर हो, कोई शेर बोलो ना। अरे बोलो कोई शेर बोलो। हजरत हसन ने उस वक्त शेर पढ़ा, सुनना है आपको, सुनना है कुछ शेर, याद है आपको? याद है? नहीं याद होगा ना, मैं आ रहा हूँ उस पर भी आ रहा हूँ, क्यों याद नहीं उस पर भी आ रहा हूँ, इंशाल्लाह, बोलो ना इंशाल्लाह। हजरत हसन ने वो शेर पढ़ा, हमारे नबी तो चले गए, बोलो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो अपने कदम मुबारक के साथ आगे बढ़ गए, लेकिन वो सबने कहा आप तो शायर है, इतने प्यारे नबी को देखा, कोई शेर तो कहो। हजरत हसन ने शेर पढ़ा, वह अहसन बी कलम तरकत आईनी व अजमल मिन कलम दलील خلقت مبررا من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء। जिसका तर्जुमा ये है, हजरत हसन कहते बहुत से हसीनों को देखा, आंखों ने बहुत से हसीनों को देखा, मगर मोहम्मद जैसा हसीन हमने किसी को नहीं देखा। बहुत सी माओ ने बच्चा जना, लेकिन आमिना ने जो फूल महकाया वो फूल किसी ने नहीं देखा। हजरत हसन फरमाते मेरे नबी में कोई ऐब नजर नहीं आया, ऐसा लगता अल्लाह ने पूछ पूछ कर प्यारे नबी को तैयार कर दिया। बोलो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इसमें मुबारक न
अल्लाह मेरे शहर को भी चमका देता है। तो खैर मेरे प्यारे दोस्तों, हम इस बात पर आ गए कि हमको तो नबी से मोहब्बत है ना, फिर बोलो ना है ना, मेरे सवाल का जवाब दे दो ना। वो तलवे में खुशबू जन्नत से चेहरा कितना प्यारा होगा, कसम खाकर बोलो चेहरा है वह कितना प्यारा होगा, हमको नबी के चेहरे से मोहब्बत। भैया हाँ बोलो या ना बोलो, किस किस को मोहब्बत है नबी के चेहरे से? सबको है, क्योंकि ये हमारा ईमान है। बोलो नबी के चेहरे से सबको मोहब्बत, बल्कि ये मत कहो कि मोहब्बत है, कहो मोहब्बत थी, मोहब्बत है। और जब तक जान में जान रहेगी मुस्तफा से मोहब्बत करते रहेंगे। एक बार साथ में बोल दो, मोहब्बत करते थे, करते हैं। और जब तक जान में जान रहेगी मुस्तफा से मोहब्बत करते, हमारे घर में आती है और वो खजूर गिरी हुई खजूर वो हम लोग खा लेते, मैं खा लेता, मेरी बीवी खा लेती, मेरे बच्चे खा लेते। अब ये समझ नहीं थी कि वो मुसलमान है, हालांकि वो मुसलमान नहीं थे, वो मुनाफिक था। वो कौन था? मुनाफिक किसको कहते, जो अंदर से ईमान नहीं लेकिन ऊपर ऊपर ईमान लाना। तो उसने क्या कहा? ना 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 ना, हराम है, हराम, बिल्कुल नहीं। जो भी खजूर नीचे गिरे ना वो भी मेरे को पहुंचा देगा, बाकी तुम्हारा खाना भी हराम, तुम्हारी बीवी का खाना भी हराम, तुम्हारे बच्चे का खाना भी हराम। तेरी जबान से कीमत होगी और मेरी जबान से अदायगी होगी, तो कीमत तो बोल। वो कौन था? उसने जान बूझी कीमत क्या लगाई मालूम है? अबू दादा, तेरा बाप मेरे को देते। अब हजरत अबू दादा का जो बाग था ना, उसमें 600 खजूर के दरख्त थे और इतना बड़ा फार्म हाउस था, उनका अपना घर वहां था, बीवी बच्चे वहां रहते थे और पूरा बड़ा बाग था, मालूम नहीं कितना बिगड़ा होगा, 600 खजूर के दरख्त थे। हजरत अबू दादा ने क्या कहा? मंजूर है। तो वो चौका का तुम्हारा वो बाग जिसमें
हमारे नबी ने मुझे किसमें हुआ था, मैंने मेरा बाप दे दिया, 600 खजूर के दरख वाला बाप, मेरा पूरा फैमिली का घर वो सन्ने ने दे दिया, उसके बदले में आपने जो दरख मांगा था वो दरख मैंने ले लिया। तो अल्लाह के रसूल वो वादा तो पक्का ना हो क्या, खजूर मुझे जन्नत में खिलाओगे ना? हमारे नबी की आंखों में आंसू ने फरमाया, दादा अल्लाह मुझे बता रहा है खजूर नहीं, अल्लाह जन्नत में तुम्हारे बाबों पे बाग लगा रहा है। मैं देख रहा हूँ अल्लाह जन्नत में तुम्हारे बाबों पे बाग लगा रहा है। अब तक अबू दादा इतने खुश हुए, सीधे अपने बाप के पास गए, भाई अपनी प्रॉपर्टी के पास जावे तो थोड़ा दो दिन गिले ना, अपनी प्रॉपर्टी के पास गए, अंदर नहीं रहे, बाहर ही खड़े रहे और जोर जोर से आवाज दी अपनी बीवी को, बाहर आ जाओ, बच्चों को कहा बाहर आ जाओ, बाहर आ जाओ बीवी बच्चे, बाहर आ जाओ, घर को भी छोड़ दो, बाप को भी छोड़ दो, आ जाओ। तो बीवी अंदर से पूछती है, अपना बाग है क्यों बाग निकालते हो? कहा अपना बाग नहीं है, इसके बदले में मैंने जन्नत के बागात खरीद लिए, ये मैंने दे दिया है, जन्नत के बागात खरीद लिए। अंदर से बीवी, काश हमारी माँ मेरे होती। अंदर से बीवी रोते रोते के कहते, रबी हल भाई या अबा दादा, ए अबू दादा तुमने तो बहुत अच्छा सौदा कर दिया, अच्छा सौदा कर लिया, जमीन दे दी और जन्नत ले ली, भाई फर्श ले लिया, अर्श वाले का पैगाम ले लिया, अरे तुमने तो बहुत अच्छा काम किया, ऐसा सौदा तो तुम्हारी बीवी और बच्चों को खुश कर दिया। हमारी बीवी होती तो हंजल हो जाती, होता खाएंगे क्या, पिएंगे क्या, तुम्हारे बाप ने क्या छोड़ा है, होता क्या नहीं होता। लेकिन ना, वो जमाने की औरतें हो या मर्द, नबी की नजर एक तरफ पर पड़ी तो 600 खजूर, हमको मोहब्बत है ना नबी से। अरे वो सहाबी आए थे, आए थे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने बैठे, एक सहाबी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, बोलो कहाँ बैठे, सामने बैठे, नए नए मुसलमान आए सामने, और वो सोने की अंगूठी पहनी, क्या पहनी, सोने की अंगूठी, आके सामने बैठे। हमारे नबी साथ में क्या किया, ऐसे हो गए हमारे नबी, इधर देखने लगे, वो सहाबी घबरा गए, अल्लाह के रसूल मुझे नहीं देख रहे, वो सहाबी उठे और इधर आए, तो हमारे नबी तो इधर ही देख रहे थे, जैसे वो सहाबी इधर है हमारे नबी ऐसे इधर देख रहे, वो सहाबी घबरा गए, ये क्या हो रहा, वो उठे यहाँ पर आए, जैसे यहाँ पर आए तो हमारे नबी वापस ही चेहरा मोड़ते, उससे पहले एक सहाबी ने उनको पकड़ा, जिसका नाम है हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद, और एक रिवायत में हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास, लेकिन ज्यादा सही रिवायत जो लोगों ने बयान की, हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद ने उनको यूं पकड़ा और कहा, मत जाओ सामने, नबी नाराज है, तुम नहीं देख रहे हो, तुमको देखकर इधर दाएं तरफ मुड़ गए, फिर तुमको देखकर बाएं तरफ, वो नबी नाराज है। तो कहा, मैंने क्या क्या गलत की हुई मुझसे, मर्दों के लिए सोना पहनना, मर्दों के लिए सोना पहनना वो तुमने पहना। तो कहा, अच्छा इसके लिए नाराज हो गए, अंगूठी दिखा, वो तो मैदान था, जो मैदान में फेंक दिया अंगूठी, अब फिर यूँ बैठ गए। हमारे नबी साथ में देखा कि इनके हाथ में वो खातम बिन जहाब, यानी वो सोने की अंगूठी नहीं, खातम बिन जहाब यानी अरबी में सोने की अंगूठी नहीं। तो हमारे नबी आपस में बात करने लगे, बात करने लगे, बात करने लगे, तो सहाबी कहने लगे, अल्लाह के रसूल आप मुझसे चेहरा फेर रहे थे, कहा तुमने सोने की अंगूठी पहनी थी, और मर्दों के लिए सोना पहनना हराम है, और जो मर्द जो हराम है वो पहनेगा, जैसे आज मैंने चेहरा घुमा दिया, कयामत में भी उस उम्मती से चेहरा हटा दूंगा। तो सब जाने लगे, तो वो सहाबी भी अपने घर जाने लगे, तो हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद गए, अंगूठी उठा लो, अल्लाह के रसूल गए, अंगूठी उठा लो, तुम्हारे लिए पहनना हराम है, तुम्हारी बीवी को दे दो, बहन को दे दो, अरे तुम्हारी बेटी को दे दो, औरतों के लिए पहनना, बोलो औरतों के लिए सोना पहनना, वे बोलो ना बलसाड़ वाले, औरतों के लिए सोना पहनना, मर्दों के लिए हराम दे दो ना, तुम्हारे घर में दे दो। उन्होंने क्या कहा मालूम, नहीं उठाई सोने की अंगूठी, नहीं उठाई, कहा जिसकी वजह से मेरे नबी नाराज हुए, उठाना तो दूर की बात, अल्लाह की कसम उसकी तरफ देखना भी हराम समझता, नहीं उठाई उन्होंने वो सोने की अंगूठी, नहीं उठाई, मेरे नबी जिससे नाराज हुए उसकी तरफ क्या देखेगी। और आज वो कड़े पहनते, वो कड़े किसने चाहिए बोलना, हमारे जवानों को कड़े वो खान ने पहना, तो वो नकली था, इसलिए तो बलसाद ने पहना, कड़े पहनते क्या है, अब आके नहीं ऊपर करता है, बार बार उसमें जो हिलाता रहता है, क्या बाइले जैसा चोर
किसने इसकी परमिशन दी भाई? आज मेरे प्यारो, शरीयत का मजाक हमने उड़ाया, फिर लोगों ने मजाक उड़ाया। समझना मेरी बात को, शरीयत का मजाक पहले हमने उड़ाया, अब जब लोगों ने उड़ाया तो चिल्ला चिल्ली हाँ तूफान। अरे भाई, अल्लाह का बंदा, अल्लाह का बंदा, अल्लाह का बंदा हमारे घर में। अब मैं आपको एक सवाल पूछूंगा, आप मेरा जवाब दोगे इंशाल्लाह? बोलो इंशाल्लाह। ये पूरा मजमा माशाल्लाह बैठा है, बोलो माशाल्लाह। पूरा मजमा बैठा, एक सवाल मैं पूछूंगा, सबके पास मोबाइल तो? हाँ बोलो। मैं कहाँ मांग रहा हूँ, नंबर भी नहीं मांगा किसी से, नंबर मांगा नहीं मांगा। सबके पास मोबाइल बोलो ना है? निस्वार्थ होगा ये? नहीं, उलमा के पास होगा, बुजुर्गों के पास होगा, मैं मना नहीं करता, लेकिन 90% नहीं होगा। हालांकि दोनों इंस्ट्रूमेंट, मोबाइल भी एक इंस्ट्रूमेंट है और निस्वार्थ एक इंस्ट्रूमेंट है। मोबाइल आपके पास होगा, हेलो हेलो करके लोगों से बातें होगी, और हमारे नबी फरमाते हैं निस्वार्थ कर ले, मस्जिद में आ जा, तो नमाज पढ़ेगा ऐसा लगेगा जैसे तू अल्लाह से बात करता है। अल्लाह से बात करने वाला विश्वास मुझे मिले, हालांकि वो सस्ता है, और मोबाइल लोगों से बात वो मुझे मिले। पूरा पूरा हमने शरीयत को उल्टा किया, जो नहीं रखने का वो रखा है, और जो रखना है विश्वास। अच्छा चलो, एक बात दूसरी बात करके आ जाओ। ये पूरा मजमा बैठा है, अभी कितने बज रहे हैं? 10:05 बराबर, सुबह 10:05 हुए थे ना, वहां से देखिए अभी तक कितने घंटे हुए? 12 घंटे में कितना कुरान पढ़ा गया? जितना वक्त हमने मोबाइल को दिया, कसम खाकर बोलो, उसका आधा वक्त हमने कुरान को दिया कि नहीं दिया? एक तो मोबाइल में इंपॉर्टेंट काम है, उसको छोड़ दो, वो तो जरूरी है, उसमें कोई आलिम मना नहीं करता। जरूरी जो काम है मोबाइल में वो तो जायज है, बल्कि सवाब मिल जाता है उसमें, क्योंकि कितनों का काम हो जाता है। लेकिन जो मोबाइल में गेम खेलने का होता है, जो एपिसोड देखने का होता है, जो नंगी औरतों को नाचता हुआ देखने का होता है, जो स्नैपचैटिंग होता है, जो हमारा स्टेटस गंदा होता है, जो हमारा फेसबुक गंदा होता है, जो हमारा व्हाट्सएप गंदा होता है, उसके बारे में बात करता हूँ कि जितना वक्त हमने सुबह 10:06 से लेकर अभी 10:06 तक 12 घंटे में जितना वक्त हमने हराम काम जो मोबाइल में किया, जो टाइम उतना दिया, क्या उसका आधा टाइम हमने कुरान को दिया? Yeah,
मोबाइल दूर होता है तो हम बेचैन हो जाते हैं, क्योंकि उसी में तो सारा गुनाह है। जीना हो रहा है मोबाइल में, चोरी होती है मोबाइल में, व्याज का कारोबार होता है मोबाइल में, गीबत होती है मोबाइल में, चुगली होती है मोबाइल में, किसी पे तोहमत लगाई जाती है मोबाइल में, किसी को ब्लैकमेल किया जाता है मोबाइल में, किसी का कर्जा दबा दिया जाता है मोबाइल में। अरे मेरे प्यारों बंसार वालों, अल्लाह की कसम, हमारे समाज में तलाक होती है तो उसकी वजह भी मोबाइल है। सही कह रहा हूं गलत कह रहा हूं? रात को 2 बजे हमारा अब्बा क्या बोलता है, मजब बनाता है, वो सोने गया, वो मोबाइल में खो गया। रात को 2 बजे नंगी औरत को नाचता हुआ देखता है, नाच रही है, गा रही है, और फिर सिर्फ देखता नहीं है, इतना फुर्सत में मालूम, रात को 2 बजे अपने दोस्त को फोन कर, हेलो क्या सो गया, बता नहीं जाग रहा हूं, भेजू वो तो चिकली पाई है, वो कमीना बैठा है वहां पे, हाँ भेज, यहां से बटन दबाया वहां से गए, वो वहां से 10 मिनट क्या होता है, वो तो चिकली भेजा, दूसरी आगे तो भेज देता, किसको भेजा हमने, नंगी बोलो औरत को नाचती हुई, बोलो नाचती हुई, कसम खा के बोलो अल्लाह के घर में बैठे हो, अगर वो हमारी बेटी होती तो भेजता कि मेरी बेटी नाच रही है देख ले, हमारी बीवी होती तो। और एक बात याद रखो, हमारे नबी साहब ने फरमाया कमा तहीन तुदान देसी करनी, हम नंगे पने पर आए तो लोग आज हमको नंगे पने पर मजबूर करते हैं, कसूर उनका नहीं है, कसूर जब भी फसाद हुआ है, बोलो जमीन में फसाद हुआ या समंदर में तूफान आया, भाई जमीन में आग लगी या समंदर में तूफान आया, अल्लाह कहता किसी की तरफ उंगली मत उठाना कि इसकी वजह से हुआ, उसकी वजह से हुआ, ये डिपार्टमेंट की वजह से हुआ, फला की वजह से हुआ, अल्लाह फरमाते जब भी जमीन में फसाद और तूफान आएगा की नबूसत में आएगा। ये 7 शब्दों में 21वें पारे में लिखा है। अब उसके बाद हमको क्या ऑब्जेक्शन है? पर हम ही ना, हम ही उसको बात है। 21वें पारे में साफ तौर पे लिखा, ज़हर अल फसाद फिल बर वल बहर बिमा कसबत अयदी नास लियुदीकहुम बाद अल्लज़ी यअमलून लअल्लहुम यरजिऊन। अल्लाह फरमाते जब भी खुशकी में या समंदर में दुनिया के किसी भी कोने में फसाद होगा, बिगाड़ होगा, लड़ाई झगड़े होंगे, तूफान होगा, वावेला होगा, अल्लाह फरमाते किसी की तरफ उंगली मत उठाना, ये हमारे गुनाहों की नहुसत है। और अल्लाह फरमाते अभी भी तौबा कर ले वरना इससे भारी काम हो जाएगा। लअल्लहुम यरजिऊन, अल्लाह के तब तो आ जा, अब तो आ जा, मेरे पास आ जा। मेरे प्यारो, मैं बात बहुत जल्दी खत्म कर रहा हूँ, लेकिन एक बात आपसे कहूँ ना, बात करूँ, अब नाराज तो नहीं ना, नाराज सही में नहीं हो ना आप लोग, मैं बोल रहा हूँ नहीं ना, ये होंगे तो क्या करें, कुछ नहीं कर सकते तो सुनो करो बहुत पति की बात कह रहा हूँ मेरे प्यारों, जब नबी के तलवे में मोहब्बत, बोलो जन्नत से, मैंने बोलो ना जन्नत से, अल्लाह की कसम हमारे नबी से बढ़कर कोई नबी, मैंने बोलो ना हम क्यों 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 हम उनकी तरफ अपना कल्ब क्यों नहीं जाता, हम कोई पिक्चर देखते हैं और उसकी स्टाइल में फौरन हम आ जाते हैं, बोलो आप देखे नहीं जाते, अजब बड़ा अजब लगता है, बोलो वो सैलून होती ना सैलून, एक बार मैं वैसे गुजरता था तो सैलून के ऊपर मैंने देखा, अब भाई हम लोग बाल कटाते ना, अब तो हमारा जब पैसा भी नहीं लेता बेकारी, सबके पास तो बहुत मुबारक है, मैंने कहा बहुत मुबारक है जाते तो, लेकिन ये हम देखते सैलून में एक जगह लिखा हुआ था 1500 रुपया, फिर उसमें 2000, फिर 3000, मैं खड़ा हो गया, तो मेरे मेरे दोस्त को कहा बाल कटा दे, 3000 दे देने, कहते नहीं उस टाइम वाले बाल, मैंने कहा कैसे, कहा इधर से टकला यानी ये इलाका यतीम, इधर से भी गए बोलो ये इलाका गरीब, पीछे से भी गए मतलब वो ज़कात का मुस्तहिक, और वो ऐसे वो औरत की तरह अंबोड़ा पहन रखे, और फिर क्या करते हैं मालूम है, ऐसे बाल बनाता है, इधर गायब इधर गायब, वलसाड में भी होंगे ना ऐसे, वैसे क्वालिटियां होंगी ना वलसाड में, इधर से भी गए पीछे से गए, और फिर इधर इतने बाल हो गए, और फिर वहां बाइक पर आके यूं करेंगे, क्या वो चूहे पड़ गए
ये जो बाल हम कटाते ना इधर नहीं इधर नहीं इधर नहीं, मैंने तो यहाँ वर्षा की मानो सूरत में मैंने 4-4 साल के बच्चों के भी बाल ऐसे, अब वो 4 साल के बच्चे को क्या मालूम स्टाइल क्या है, उसकी तो अभी अभी तो उसने सीधी भी नहीं बचाई, उसको क्या मालूम कि ये स्टाइल क्या। लेकिन नहीं, वो गुनेगार उसकी माँ, वो गुनेगार उसका बाप जो अपने 4 साल के। आपको मालूम है बुखारी शरीफ की रिवायत है, ये उलमा किराम को पूछो, हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया एक जमाना आएगा लोग ऐसे बाल कटवाएंगे जो सर के कुछ हिस्से पर बाल होंगे जैसे हमारे और कुछ हिस्से में बाल नहीं होंगे। हमारे नबी ने फरमाया 24 घंटे अल्लाह की लानत सर पर उतरती है, तो 4 साल के बच्चे के सर पर थोड़ी लानत उतरेगी, वो तो मासूम है, वो माँ पर उतरेगी लानत, वो बाप पर लानत उतरेगी। सही बोल रहा हूँ, गलत बोल रहा हूँ? इसलिए आज से इरादा करते हो, कुछ इरादा करते हो, एकदम मोहब्बत करो, हमारा दिल माइल हो जाए, बोलो मदीने वाले की तरफ माइल हो जाए। अल्लाह की कसम करो हमारे नबी से बढ़कर कोई नबी, मैंने पूरा मजमा साथ में बोले ना, हमारे आका बोलो ताजदारे मदीना मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बढ़कर कोई नबी, पूरा पूरा मजमा साथ में बोले, एक बार साथ में बोलोगे बहुत प्यार आएगा, अल्लाह प्यारे नबी की मोहब्बत अता फरमाए। बोलो ना हमारे नबी वो नबी, बोलो ना हमारे नबी वो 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 नबी। अल्लाह की कसम हमारे नबी वो नबी उंगली मुबारक से इशारा करे चांद के दो टुकड़े हो जाए, बोलो सुभान अल्लाह, आधा इधर हो जाए आधा। और कोई साथ
70,000 फरिश्तों ने चूमा, जिनके इशारे पे डूबा हुआ सूरज वापस आया। और नबी को पूछा गया कि मौत के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या ख्याल है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं नमाज पढ़ाता हूँ, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह कहता, मुझे यकीन नहीं होता कि मैं दूसरा सलाम कह पाऊंगा या नहीं कह पाऊंगा। ये हमारे नबी ने मौत के बारे में तसव्वुर बताया। और आपको मालूम है, एक मरतबा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्तिंजा फरमा रहे, बोलो क्या फरमा रहे? इस्तिंजा। इस्तिंजे के बाद हमारे नबी तयम्मुम कर रहे। तयम्मुम समझते हो कि मिट्टी, हालांकि 10 कदम पे पानी है, वहां 10 कदम पे पानी है, पानी बह रहा है, तो तयम्मुम करने की क्या जरूरत है? वो एक सहाबी आए, कहा अल्लाह के रसूल आपने इस्तिंजा फरमाया, वहां पानी है, 10 कदम पे पानी है, आप यहाँ तयम्मुम क्यों कर रहे? शर्म नहीं आती आपको? आंखों में शर्म नहीं आती? ऐसा नहीं होता चंदू पर पानी में डूब जाओगे? फजर की नमाज नहीं पढ़ी? क्या अंधा है, लूला है, लंगड़ा है, अपाहज है? अगर ये होता तो भी नमाज पढ़ती, बोलो ये होता तो भी नमाज। लेकिन अल्लाह ने ना अंधा बनाया, ना लूला बनाया, ना लंगड़ा बनाया, ना अपाहज बनाया, ना अल्लाह ने डिसेबल बनाया। अगर अल्लाह ने बनाया होता तो भी फजर की नमाज को अल्लाह माफ नहीं करता। तो इतने सारे तंदुरुस्त जिनके पास बाइक थी, शादी नहीं करते ना, हम लोग ही शादी करके बैठे। अरे बरसात में शादी का कार्ड आता है? जाता है, शादी में जाते हो ना? जाता है, साथ में वो कवर भी लेके जाना पड़ता है। हालांकि तुम नहीं जाओ तो भी वो तो शादी करेगा, तुम्हारी वजह से रुकने वाला है, लेकिन जाते हो ना? अरे बोलो ना, हाँ बोलो ना, हाँ जाते हो ना। एक कंकोत्री आती है, एक शादी का इन्विटेशन कार्ड आता है, एक रुका आता है, और बस वो आता है कि उसके लिए तैयारी देखो। आइंदा महीने की 12 तारीख को मेरे को कपड़े बराबर कर दिया, कपड़े बराबर पहन के जाने का, और एकदम पूरा तैयार होगा। बल्कि कभी कभी तो लगता है दूल्हा ये दूल्हा दुल्हन नहीं दिखता है। पूरी तैयारी करके वो शादी में बराबर पहुंचता है, हालांकि एक अच्छा वो नहीं आता तो कोई पूछता भी नहीं कि तुम क्यों नहीं आया। और अगर पूछता भी ना, अरे भाई तुम शादी में नहीं दिया, खाने में जरा चाहते, कोई बात नहीं, शादी तो हो गई। क्योंकि उस वक्त दूल्हा जो स्पीड पकड़ा है ना, वो वापस आने वाला नहीं है, इसलिए वो शादी तो होनी होनी है। बोलो शादी तो होनी होनी है। लेकिन ये एक एक कंकोत्री, एक एक इनविटेशन कार्ड, और उसके लिए वो एक महीने से तैयारी करके शादी के दिन बराबर हेयर स्टाइल, शर्ट स्टाइल, पैंट स्टाइल, जीन्स, ओहो सब तैयारी करके शादी में पहुंचा। उसको पूछो आज तू शादी में गया हो? कहेगा हाँ, फजर में गया। इसका मतलब ऊपर वाले की कंकोत्री फाट गई। ऊपर वाले ने जो कंकोत्री दी, अल्लाह रोजाने कितनी कंकोत्री देगा? कभी कोई घर मिस नहीं होता। हमारे शादी के घर में तो कंकोत्री के कंकोत्रे बनते हैं, और एक आध घर अगर छूट गया तो मातम कर देता है वो। क्या बोला, वलसाड़ में मेरे को भूल गया। कौन है भाई वलसाड़ में? अब मेरे को भूल गया, पूरे मेले में इन्विटेशन कार्ड दिया लेकिन मेरे को नहीं दिया। अरे भाई इतनी नाक लंबी काय को करता है भाई, तो नहीं दिया तो नहीं दिया, छोड़ दे, बात खत्म कर दे। लेकिन नहीं, वो रोना धोना और वो कीमत करना, चुगली करना, ताना देना वो शुरू रहता। अरे मेरे प्यारो, यहाँ जितने बैठे हैं एक कंकोत्री पर शादी में जाते हैं, ऊपर वाले की कितनी कंकोत्री है? उसके फजर वाले तो कितनी खूबसूरत होती मालूम है, फूल वूल लगा के आती है, जोहर असर मगरिब ईशा में इतनी खूबसूरत कंकोत्री नहीं, फजर में आती है। अस्सलातु खैरुम मिनन शाम को शादी के हॉल में पहुंचा।
गंगोत्री पे अमल करता है और ऊपर वाले की गंगोत्री को फाड़ता है, फिर जब अल्लाह हमको फाड़ेगा तो कहाँ जाएंगे भाई? ये सब बातें मैं कह रहा हूँ, समझ में आ रहा है आपको? गलत तो नहीं बोल रहा हूँ? आपसे कौन कौन इरादा करता है? मैं चाहता हूँ कि आज कुछ वलसाड़ वाले, क्योंकि अब मेरे को मालूम है कि शायद रमजान के बाद ही मेरा आता होगा, इतना जल्दी मेरे को वलसाड़ वाले नहीं बुलाएंगे मेरे को। आप सिद्दीक भी थका भी तो गया था, वापस आ गया दूसरी मरतबा, ये भी सुनता शरबत पीना पीना के कितना पीना होगा मैं। खैर मैं रमजान, लेकिन मैं चाहता हूँ कि हम रमजान तक एक दो काम का इरादा करें। बोलो करेंगे इंशाल्लाह। जिसमें पहला काम है, आज मैं आपको एक बता रहा हूँ, लोगों के साथ अच्छा शुरू करेंगे। बोलो करेंगे इंशाल्लाह। जनाजे को जब कंधा देगा या माँ के जनाजे को कंधा देगा, फिर जब
देगा, क्योंकि जो रहमत के हाथ थे जो उठ रहे थे अब वो हमारे पास से नहीं उठ रहे थे। आज से पहला काम देखो, मैं अभी काम शुरू कर रहा हूँ, पहला काम मेरा रख दो, माँ बाप से माफी मांग दो। बोलो कौन कौन तैयार है हाथ ऊपर करे भाई माफी। अगर माँ बाप का इंतकाल हो गया है तो क्या करे भाई, वो भी कुरान ने बताया दुआ कर ले। कौन सी दुआ कर ले, रब्बि रहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा। इतना कह दिया, अल्लाह मेरे अब्बा नहीं बनना, मैं जाके माफी मांग। अल्लाह मेरी माँ भी मतलब कदम पकड़ के माफी मांग लेता, लेकिन माँ उन पर रहम कर दे, जैसे बचपन में उन्होंने मेरी तरबियत की राह और धर्म के साथ, अल्लाह उन पर रहम कर दे। अल्लाह फरमा दिए, दुआ मांगता जा, कयामत में तेरी नाराज माँ और तेरे नाराज बाप को मैं राजी कर दूंगा, और अगर जिंदा है तो जाके माफी मांगो, जाओ माँ के, नहीं तुम्हारी नाक नहीं कटेगी, नीचे नहीं हो जाओगे, जाओ माँ के पास जाओ, अब्बा के पास जाओ, और कैसे वक्त में जाओ देखो जरा खुश है, जाके कहो माँ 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 हम लोग चार भाई ना, मैं बहुत खराब हूँ माँ, माँ मेरे को माफ कर दे। अब देखो कि माँ रोएगी, माँ रोएगी और रोते रोते कहेगी, अरे बेटा क्या क्या मैंने माफ कर दिया। यहाँ माँ रोते रोते या बाप रोते रोते कहेगा, जा बेटा मैंने माफ किया। अल्लाह आसमान पर कहेंगे फरिश्तों, जमीन पर माँ बाप ने माफ किया, मैं उससे ज्यादा रहम करता हूं, मैंने भी मेरे बच्चे को माफ कर दिया। कौन बन तैयार है, बोलो करेंगे इंशाअल्लाह। नंबर दो, नंबर दो, नंबर दो, एक बात आपको बताता हूं मेरे प्यारों, किसी का हक बाकी हो तो उसको जल्दी बोलो ना, बात खत्म कर दे। किसी का हक बाकी हो तो उसको, है आपके पास कर्जा लिया है किसी का, किसी की जमीन ली है, किसी की प्रॉपर्टी ली है, किसी की जायदाद ली है, किसी का माल हड़प किया है, किसी को धोखा देके ने पैसा लिया है, बोलो आपको मालूम है। बस इस पर अब बात मैं खत्म करूंगा, लेकिन ये वाक्य सब सुनोगे नहीं इंशाल्लाह। हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आखिरी वक्त में, यानी हमारे नबी शासन पर्दा फरमा में कौन सा महीना, रबीउल अव्वल, उससे पहले वाला महीना कौन सा, सफर। बोलो कौन सा महीना, सफर के आखिर में, सफर के आखिर में हमारे नबी किताब, बोलो सच बताने जब वो
प्रश्न ने कहा होगा तो साहबा रोए होंगे कि नहीं रोए? भाई साहबा रो भी रहे, गुस्से से देखते रहे कि ओकाशा क्या कर रहे हैं, ये हमारे नबी नबी से बदला लेंगे। सब ओकाशा को आंख बड़ी बड़ी करके देख रहे, रो भी रहे। ओकाशा ने फरमाया, उनको आपने कहा तो मैं कह रहा हूं, हमारे नबी ने फरमाया नहीं होगा, वही घोड़ा होगा जो घोड़ा तुम्हारी पीठ पर लगा, वही घोड़ा होगा और वो घोड़ा मेरी बेटी फातिमा के घर पर है। हमारे नबी ने अगर सलमान फारसी को बुलाया, सलमान जाओ जाओ मेरी बेटी फातिमा के घर पर जाओ और कस्बे तबुक वाला घोड़ा लेकर आओ। जब हजरत सलमान फारसी गए और हजरत फातिमा को कहा, फातिमा अब्बा घोड़ा मंगा रहे, कौन सा घोड़ा कस्बे तबुक वाला। फातिमा ने कहा मस्जिद में घोड़ा मंगवा रहे, क्या हुआ? ओकाशा पीठ पे मांगने वाले, ओकाशा नबी की पीठ पे, सच बताओ फातिमा रोई होंगे, नबी की बेटी आज मस्जिद में क्यों होगा? एक साहबी ओकाशा मेरे अब्बा की पीठ पे घोड़ा मारेंगे, भाई बेटी थी ना, क्या हाल होगा जब मेरे अब्बा को पीछे घोड़ा मारा जाएगा? फातिमा ने लेकिन वो घोड़ा ला के दे दिया। हजरत सलमान फारसी वहां से रोते रोते घोड़ा लेकर आए, मस्जिद में अच्छा माहौल बना था और घोड़ा हमारे नबी को दिया। हमारे नबी ने वो घोड़ा ओकाशा को दिया, कहा ओकाशा खड़े हो जाओ, और हमारे नबी खुद किबले की तरफ खड़े हो गए ताकि पीठ पीछे हो जाए ना, किबले की तरफ खड़े हो गए। ओकाशा को घोड़ा दिया, ओकाशा ने कहा अल्लाह के रसूल इंसाफ नहीं हो रहा था, क्यों? कहा जब आपका घोड़ा लगा था तो मेरे ऊपर कपड़ा नहीं था, आपने तो चादर मुबारक पहनी। हमारे नबी ने चादर मुबारक ऐसे ऊपर उठा दिया, बोलो ऐसे ऊपर उठा दिया, किबले की तरफ खड़े हो गए। अरे जैसे चादर मुबारक को ऊपर उठाया, सारे सहाबा ने हमारे नबी की पीठ मुबारक को देखा, उसपे मोहर नबुवत लगी हुई थी, मोहम्मदुर रसूलुल्लाह। हमारे नबी की पीठ पर एक मोहर थी जिस पर लिखा था मोहम्मदुर रसूलुल्लाह, ये अल्लाह की तरफ से मोहर लगी हुई थी। बस ओकाशा, सब लोग देख रहे ओकाशा की तरफ, आखिर में फातिमा रो रही, मेरा अब्बा को मारा जाएगा। यहाँ ओकाशा ने घोड़े को यूं जमीन पे रखा और दौड़े दौड़े आए और हमारे नबी की जो मोहर नबुवत थी उसको चूमना शुरू किया। हमारे नबी को ऐसे पकड़ लिया, चूमते गए चूमते गए चूमते गए। हमारे नबी ने पूछा ये कोई बदला है? अल्लाह के रसूल कौन बदला लेने वाला? आपने कहा मैं दुनिया से अलग हो रहा हूँ, इसका मतलब है ये मोहर नबुवत अब आपको नजर नहीं आएगी। अल्लाह के रसूल मैंने मोहर नबुवत को चूमा, मोहब्बत से चूमा। हमारे नबी ने फरमाया जाओ काशा, अल्लाह ने जहन्नम की आग को तुम पर हराम कर दी। मेरे दोस्तों क्या मोहब्बत होगी हमारे आका हजरत से, क्या हमारे नबी की मोहर नबूवत को चूमने के लिए क्या किया और हमने जो मोहर नबूवत हमको मिली, अशहदु अन्न मुहम्मद रसूलुल्लाह हैया अला सला हैया अला सला, वो मोहर को खत्म कर दिया जो हमारे ईमान का स्टेम था, नमाज। हाँ बुजुर्गों का कौल है अस्सलातु मेराजुल मोमिनीन, अगर ये महीने में हमारे नबी को मेराज मिली है, उम्मतियों पांच वक्त की नमाज पढ़ो तुमको भी मेराज मिलेगी। तो भाई हमको कैसी मेराज मिलेगी? उलमा किराम ने बताया दुनिया भी तेरे कदमों में होगी, आखिरत भी तेरे कदमों में होगी। तो कौन कौन तैयार है भाई? तो मौत का ख्याल बोलो रखेंगे इंशाल्लाह, नंबर दो माँ बाप से बोलो ना, जवान बोलो ना माफी, कभी भी तो शायद मास हो गए, कल करोगे नहीं इंशाल्लाह। और नंबर तीन भी काम कर लो क्या, अब रजब महीना शाबान रमजान, जिसने ये महीने बना दिए पूरी जिंदगी बन गई, ये महीने में पाप किया तो पूरी जिंदगी बिगड़ गई। इसलिए इरादा करो पूरा पूरा मजमा बोलो करेंगे, इरादा करेंगे इंशाल्लाह कि नमाज हमारी कजा नहीं होगी इंशाल्लाह। और मैं फिर आखिरी बात पर आ जाता हूँ, नबी के सरवे को जिब्रील ने जन्नत की खुशबू से तो चेहरा और भी खुशबू वाला, हमको नबी का चेहरा पसंद, जिस जिसको पसंद हो पसंद हाथ पसंद पसंद सबको चेहरा पसंद, और हमारे नबी के चेहरे पे दाढ़ी, मैंने बुलंद दावत से बोला दाढ़ी हमारे चेहरे पर, इसका मतलब हाथ झूठा उठाया। रजब महीने में झूठ बोला कि मैं नबी के चेहरे से मोहब्बत करता, नबी के चेहरे से मोहब्बत करता तो मैं दाढ़ी का क्यों कटवाता, काय को गैरों का चेहरा बना था। बस एक बात मेरी सुन लो, अगर कयामत में हम उठे जैसे कब्र में सोए वैसे उठे, बगैर दाढ़ी के कब्र में सोए बगैर दाढ़ी के कब्र से उठे, कयामत में नबी से मुलाकात होए और हमारे नबी से इतना कहे मेरा उम्मती दुनिया में तुझको मेरा चेहरा पसंद नहीं था, जहाज मुझको तेरा चेहरा पसंद नहीं।
और ये कायदा है जो मोहम्मद का होगा वो अल्लाह का होगा, जो मोहम्मद का नहीं होगा वो अल्लाह का कभी नहीं होगा। बस इसी पर बात खत्म हुई। तो पढ़ोगे ना नमाज, पढ़ोगे ना इंशाअल्लाह। और एक ऐलान कर दूँ साथ में, देखो एक तो हमारी मरहूमा शबनम बहन जिसकी वजह से आज मैं हमारा यहाँ तक आया आपके सामने सताते हुए, फिर एक मरतबा दुआ करो अल्लाह मरहूमा की करवट करवट मकफिरत फरमावे। उनकी एक बहन शाहिद जो बीमार है, दुआ करो अल्लाह उनको शिफा अता फरमावे। और हमारे एक शरीफा बहन उनके लिए भी दुआ करो अल्लाह ताला उनको भी शिफा अता फरमावे। मेरे अब्बा भी बहुत बीमार है, दुआ करो अल्लाह उनको शिफा अता फरमावे। और मेरे साथ एक इमरान नाम का लड़का हमेशा चलता रहता है, आज वो मेरे साथ नहीं आया, उसके अब्बा भी बहुत बीमार है, दुआ करो कि अल्लाह ताला उनको भी शिफा अता फरमाए। और यहाँ जो उलमा बैठे हैं, चाहे वो मौलाना गुलाम साहब हो, हाफिज सलीम साहब हो, मौलाना आदिल साहब हो, और इसी तरीके से कारी अनिल साहब हो, और इसी तरीके से हमारे हाफिज सिद्दीक हो, मौलाना नौबान हो, और हमारे आदिल रब्बानी मौलाना यूसुफ साहब हो, या इसी तरीके से मेरे को निकल आए हमारे अशरफ भाई, अल्लाह इनको हमेशा हंसाता रखे, खुश रखे। बहुत मेहनत से भी तरका बलसर आपका बयान है, आधे रास्ते आ गए और फिर मुझे अपने साथ में यहाँ पर लेकर आए। अल्लाह हमारे अशरफ भाई की उम्र में बरकत अता फरमावे। हमारे बेटे सुहेल अन्नावल से जो कुछ लोगों को लेकर आए, अन्नावल बहुत दूर है, रात को देर में पहुँचेंगे, अल्लाह उनका भी मकबूलियत और महबूबियत अता फरमाए। और मैं तमाम बलसर वालों का जितने बैठे हैं सबका लाखों ढेर शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप आए और इतनी देर तक आपने बातें सुनी। अल्लाह ने जैसे यहाँ जमा किया, आमीन बोलो, अल्लाह आपको जन्नतुल फिरदौस में भी जमा फरमाए। और ये जो कोरोना अल्हम्दुलिल्लाह धीरे धीरे हट रहा है, कट रहा है, और भी अगर आपको एक काम करना है कि हमारे घर में झगड़ा नहीं हो, पैसा हलाल अल्लाह बहुत देवे, भाई जान भी मजबूत, माल भी मजबूत, ताकत भी मजबूत, तो दो काम करो। एक तो दरूद इब्राहिम पढ़ते रहो, ये जो नमाज में हम दरूद पढ़ते रहे हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत ज्यादा पसंद था, ये दरूद इब्राहिम पढ़ो। और एक आता है दरूद तुजीना, इससे पहले भी मैं बरसात में आया था, मैंने तकसीम करवाया था दुरूद तुजीना। एक तरफ हमने छपाया है दरूद इब्राहिम जो मसनून है, एक तरफ दुरूद तुजीना जो मकबूल है और तजर्बा है। ये दोनों दरूद पढ़ते जाओ, अल्लाह हमारा बेड़ा पार करता जाएगा, अल्लाह गैब से कर्ज अदा करवाता जाएगा, अल्लाह बे औलाद को औलाद दे देगा, अल्लाह हमारे जायज मकासिद को पूरा कर देगा। नमाज की पाबंदी जरूरी है, फिर ये दरूद। दुकान चलती नहीं, पहले आपने को मैं बोला उसके बाद तो मेरे को सब गलत हो सकते, हमारे नबी कभी गलत, मैंने कहा नहीं है कुछ गलत ही होती। कहा नहीं मौलाना, कितने दिन से पढ़ता हूँ और कितना पढ़ता हूँ, लेकिन वो मतलब है कि पैसा आता नहीं, कल से मैं करता। वो तो अचानक अल्लाह ने मेरे दिमाग को खोला, मैंने कहा फजर बेटा पढ़ता है, ये तो पैसा हो गया मालूम है, कुर्ता पहना ये पैसा में नहीं पहना, किसी ने शर्ट पहना और पैंट नहीं पहना, पर आ गया, आने देंगे उसको, मस्जिद आने देंगे, पहले जो जरूरी है वो काम कर। तो फजर की नमाज तो जरूरी है, पहले वो पढ़ फिर उस पर दरूद पाक को, अल्लाह के रंगों में रंग जाएगा, मुस्तफा के रंगों में आ जाएगा, बहुत प्यारा होगा। सिबगत अल्लाह वमन अहसनु मिनल्लाह सिबगा वनहनु लहू आबिदून। सबसे पहले नमाज बोलो, पढ़ेंगे नमाज इंशाअल्लाह, फिर दरूद, ये दरूद पाक में आज मुलाकात में गड़बड़ इधर उधर न हो, और दरूद पाक के भाई बहुत इहतराम करना, छीना झपटी इधर खींचना उधर खींचना नहीं करो। मोबाइल का जमाना है, मोबाइल से गंदी चीजें डिलीट करो, ये सब मोबाइल में डालो, जो मोबाइल आज तक जहन्नम में ले जाएगा दरूद पाक की बरकत से जन्नत में लेके जाएगा। बोलो इंशाअल्लाह अमल की तौफीक अता फरमावे। और तो कोई ऐलान करना बाकी नहीं ना, अल्लाह आप सबका मैं शुक्रिया अदा करता हूँ, अल्लाह आप सबको जज़ाए खैर अता फरमावे। भाई लाइट बंद कर दे, दो तीन मिनट के लिए हम जिक्र करेंगे, जरूर पड़ेंगे, और उसके बाद दुआ करेंगे। यहाँ के जो मुतवल्लियान और जिम्मेदार हैं उनकी परमिशन हो तो लाइट बंद कर दे। भाई सब लोग कर्ज चुका दे, आंखें बिल्कुल बंद, मैं और मेरा अल्लाह।
आवाज बुलंद होगी, आंखें बंद होगी और न दाएं न बाएं किसी को देखने की जरूरत नहीं। थोड़ी देर के लिए बस ये इरादा कर लो, मैं और मेरा अल्लाह। शुरू करें, अल्लाह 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 لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان
مغفرتك والغنيمة من كل إثم والسلامة من كل إثم. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مرضا إلا شفيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم وأهله. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. يا الله كما يقول لكم ما قلتم الله بوز من الآن يا الله لكن الله رجب بينا رجب بينا يا الله الله ما كر دي الله ما كر دي الله تیرے گھر میں بکھاری بن کے بیٹھ کے اللہ یہ گھر میں معلوم نہیں کتنے رکو ہوئے ہوں گے کتنے سجدے ہوئے ہوں گے کون کتنا رویا ہوگا کتنے اعتکاف ہوئے ہوں گے کون تیرا بننا مسجد کے کونے میں بیٹھ کے مل ملایا ہوگا. اللہ یہ مجمع بہت پیارا اللہ یہ مجمع میں حافظ بیٹھے اللہ قاضی بیٹھے اللہ علماء بیٹھے اللہ اللہ سفید داڑھی والے بوڑھے بیٹھے اللہ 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 کسی ایک کو بہانہ بنا کر ہم سب کے گناہ کو معاف فرما دے. اللہ معاف کر دے نا اللہ رحم کر دے اللہ مہربانی کر دے اللہ ہمارے سب گناہوں کو معاف فرما دے اللہ اللہ اللہ. کورونا آیا لاک ڈاؤن آیا مسجدوں کے دروازے بند ہوئے اللہ جمعہ گھر میں پڑی اللہ عید گھر میں پڑی حالات پہ حالات آئے معلوم نہیں اللہ کتنے جنازے اٹھے کتنے جنازے اٹھے اللہ باپ نے بیٹے کے جنازے کو نہیں دیکھا بیٹے نے باپ کے جنازے کو نہیں چھوا اللہ حالات پہ حالات آئے اللہ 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 کتنوں کو تو دفن کرنے کا موقع بھی نہیں ملا اللہ اللہ. یہ کورونا یہ لاک ڈاؤن اس نے چاروں طرف سے ہمیں گھیر لیا تھا اللہ لیکن اللہ تیرا احسان تیرا کرم اللہ ایک رات بھی تو نے ہم کو بھوکا نہیں سنا ایک رات تو نے ہم کو بھوکا نہیں سنا ایک رات تو نے ہم کو پیاسا نہیں ڈر پایا اللہ. ہم کبھی کبھی کہاں کہاں کی خبریں سنتے تھے کسی کے پاس کھانا نہیں ہے کوئی راستے میں چلے جا رہا ہے کسی کے پاس گھر نہیں ہے کسی کے پاس کسی ماں کے پاس اپنے بچے کو پلانے کے لیے دودھ نہیں ہے اللہ اللہ اس وقت خیال آتا تھا اللہ اگر وہ گنہ گار ہے تو ہم تو اس سے زیادہ گنہ گار ہیں اللہ اگر وہ پاپی ہے تو ہم اس سے بڑے پاپی ہیں اللہ اگر وہ مجرمین ہے تو ہم اس سے بڑے مجرمین ہیں اللہ. لیکن اللہ نے بہت خیال فرمایا اللہ ہم تیرا شکر ادا کرتے اللہ ہے مولا ہے مولا اب تو راضی ہو جا اب تو راضی ہو جا اللہ تو ہم سے ناراض ہو گئے کتنے حالات آ رہے ہیں کتنے حالات آ رہے ہیں روز کوئی نئی خبر آتی ہے اللہ کیا حالات آتے ہیں اللہ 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 تیری مدد کب آئے گی اللہ اے روٹے ہوئے رب راضی ہو جا اے اللہ ہم سے راضی ہو جا اللہ راضی ہو جا اللہ راضی ہو جا. اسلام کو بول بانا عطا فرما العالمین ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما اے اللہ. اللہ جو مرحومہ شمیم شبنم بہن کے لیے ہم جمع ہوئے اللہ کروٹ کروٹ مغفرت فرما دے اور جتنے مرحومین مرحومات سب کی مغفرت فرما دے جتنے بیمار ہیں اللہ سب کو شفا عطا فرما دے اللہ اللہ سب کو نمازی بنا دے اللہ پورے مجمع کو نمازی بنا دے میرے کہنے سے نہیں ہوتا نہیں ہوتا اللہ اللہ سب کو نمازی بنا دے اللہ سب کو نمازی بنا دے اللہ اللہ یہ پورے ونسار کو نمازی بنا دے اللہ بلکہ اللہ دنیا کے ہر کلمے والے کو نمازی بنا دے اللہ اللہ ہماری ماں بہنوں کی بھی مغفرت فرما دے اللہ اے اللہ اے اللہ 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 جن کے ماں باپ زندہ ہیں نہ ان کی عمروں میں بن رہتے تھے ماں باپ سے معافی مانگتے ماں باپ سے معافی مانگنے والا بنا اللہ جن کے ماں باپ زندہ ہیں ان کی عمروں میں بڑھ گئے کون اللہ مجمع میں بہت سے بیٹھے ہوں گے کسی کی ماں بھی نہیں میری ماں بھی نہیں اللہ نہیں اللہ کتنوں کی مائیں نہیں ہوگی کتنوں کے ابا نہیں ہوں گے اللہ وہ ماں کشتی کی نہ پورا گھر پار ہو جاتا تھا اللہ ماں بھی ایک مرتبہ کندھے پہ ہاتھ رکھتا تھا نا سب تک دور ہو جاتی تھی کتنوں کے ابا چلے گئے کتنوں کے ابا چلے گئے صبر شکر کے ساتھ چلے گئے اللہ یہ بھی نہیں معلوم اللہ یہ بھی نہیں معلوم کہ راضی ہو کے گئے کہ ناراض ہو کر گئے اے اللہ ان کی قبر کو نور سے بھر لے
अल्लाह उनकी कब्रों को रहमतों से भर दे, अल्लाह उनकी कब्रों को जन्नत का बाग बना दे, अल्लाह उनकी कब्रों में जन्नत की नेमतें लुटा दे, अल्लाह हमारे यहाँ आने को कबूल फरमा दे, महबूबियत और मकबूलियत अता फरमा दे, इलाल आलमीन पूरे मजमे की दुआ को कबूल फरमा ले। ए अल्लाह अल्लाह पूरी उम्मत परेशान है, पूरी उम्मत के हालात पर रहम फरमा दे, सबके जायज़ मकासिद पूरे फरमा दे। प्यारे नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जितनी भलाई मांगी अता फरमा दे, जितने शुरूर से पना मांगी हिफाजत फरमा दे। Allahumma salli ala sayyidina maulana Muhammad wa ala ali sayyidina maulana Muhammad wa barik wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rabbal alamin.